करते हो, यहाँ ऐसे आया और यहाँ ठंडी हवा आपके अंदर की, देखो एरो किया है, और यहाँ से गर्म हवा अंदर जाने के बाद बाहर ठंडी हवा है, ठीक है, और ये बाहर ठंडी हवा आपके रूम में है, देखो यहाँ, ठीक है। मतलब इस गर्म हवा का टेम्परेचर किसने खींच लिया, हीट किसने खींच ली, हीट खींच ली यहाँ मेरे साथियों इस इवापोरेटर कॉइल ने। अब इवापोरेटर कॉइल का टेम्परेचर बढ़ गया, ठीक है, अब इसका टेम्परेचर देखो बढ़ गया, अब ये हल्का नीला हो गया, मतलब टेम्परेचर बढ़ गया, तो ये जाएगा एक्सपांशन वाल्व के पास। अब ये एक्सपांशन वाल्व आजकल इंडोर यूनिट में ही लग के आता है। आजकल जो एक्सपांशन वाल्व यूज होता है उसको कहते हैं थर्मोस्टैटिक एक्सपांशन वाल्व। अब ये क्या करता है, ये आपके जो रेफ्रिजरेंट है